हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं केवीएस एलडीसी का जो एग्ज़ाम कैंसिल हुआ है टाइपिंग टेस्ट का, उसके बारे में। ठीक है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि काफ़ी सारे कमेंट आ रहे हैं। ये एक छोटा सा वीडियो होने वाला है जिसमें हम लोग बात करेंगे जो नोटिस आया हुआ है 29 नवंबर को, उसके बारे में। तो ये जो एग्ज़ाम कैंसिल हुआ है टाइपिंग टेस्ट का, जो हुआ है इंग्लिश का, वो किन सेंटर पे हुआ है? वो हुआ है फॉर द पोस्ट ऑफ एलडीसी ION डिजिटल जोन IDZ 1 GT करनाल रोड दिल्ली। यहाँ पे सेंटर नंबर दिया गया है। एंड ION डिजिटल जोन IDZ 1 GT करनाल रोड एंड IDZ 2 GT करनाल रोड, इन दो सेंटरों पे जिनका भी इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट था उनका यहाँ पे कैंसिल हो चुका है। ठीक है, तो यहाँ पे जिन कैंडिडेट्स का इंग्लिश में टाइपिंग हुआ है उनका भी कैंसिल हुआ है, और जिन कैंडिडेट्स का इंग्लिश में टाइपिंग था उनका भी यहाँ पे कैंसिल हुआ है। ठीक है, इन दो सेंटरों पे, क्योंकि कीबोर्ड की प्रॉब्लम थी इन दो सेंटरों पे। इसके अलावा और कुछ कमेंट्स आए थे कि कुछ कैंडिडेट्स के जो है कई और पे सेंटर थे। ठीक है, और वहाँ पे भी उनको जो है कीबोर्ड से रिलेटेड जो है इशू हुए, तो उनको क्या करना है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। बट यहाँ पे हम लोग स्पेसिफिकली बात करने वाले हैं टाइपिंग टेस्ट जो इंग्लिश में हुआ है फॉर द पोस्ट ऑफ एलडीसी, वो कैंसिल हुआ है, जो हुआ था 13 नवंबर 2018 को ION डिजिटल जोन IDZ 1 GT करनाल रोड और ION डिजिटल जोन IDZ 2 GT करनाल रोड पे। ठीक है, तो इसका जो रिकंडक्ट होगा एग्जामिनेशन वो होगा 17/12/2018 को। साथ ही साथ नीचे सेकंड पॉइंट जो मेंशन किया गया है, यहाँ पे सेकंड पॉइंट की हम लोग बात करते हैं। यहाँ पे हिंदी टाइपिंग टेस्ट जो है वो कैंसिल किया गया है। जिन भी सेंटर पे हिंदी टाइपिंग स्टूडेंट्स थे तो उन सबका यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट जो है वो कैंसिल कराया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे अभी ऑप्शन दिया जाएगा आपको इनस्क्रिप्ट का और सीबीआई का। ठीक है, रेमिंगटन कीबोर्ड सीबीआई, और आपको दिया जाएगा इनस्क्रिप्ट हिंदी कीबोर्ड का ऑप्शन दिया जाएगा। तो जिन भी कैंडिडेट्स का यहाँ पे हिंदी टाइपिंग टेस्ट था उन सब का यहाँ पे कैंसिल कराया गया है, चाहे वो कोई भी सेंटर हो। यहाँ पे सारे सेंटर्स इंक्लूड है, यानी 2 सेंटर तो इंक्लूड होंगे ही। साथ ही साथ यहाँ पे ION डिजिटल IDZ 1 एंड 2 सेक्टर 62 नोएडा। ठीक है, और यहाँ पे हिंदी स्टेनोग्राफी एंड हिंदी टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड ये सारा एग्जाम जो है, यानी सारा टाइपिंग टेस्ट जो है ये हिंदी से लेके ये सब री एग्जामिनेशन होने वाला है। जल्दी इसके एडमिट कार्ड्स इश्यू हो जाएंगे ऑफिशियल वेबसाइट पे, और वहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और आपका पासवर्ड डालने के बाद में आपको लॉगिन करके आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, इसके बारे में मैं और डिटेल में बात करता हूँ इसी वीडियो में। अगर आपको कोई दिक्कत आ रही होंगी तो आप जो है केवीएस अथॉरिटी को यहाँ पे जो है कॉन्टैक्ट्स में जाना है आपको, कॉन्टैक्ट्स में, और कॉन्टैक्ट्स में जाने के बाद में यहाँ पे आपको फ़ोन नंबर दिए होंगे। ठीक है, तो यहाँ पे आप कॉल कर सकते हो, बट आपको स्पेसिफिकली कॉल करना है एडमिन सेक्शन में। ठीक है, एडमिन सेक्शन की जो हेड है वो है डॉक्टर V विजया लक्ष्मी जी, तो इनको आप कॉल कर सकते हो। ठीक है, ये नंबर यहाँ पे दिया गया है, या फिर यहाँ पे जितने भी नंबर दिए गए हैं उन सभी पे आप कॉल करिए। ठीक है, आपकी क्या बात होती है आप उसे रिकॉर्ड कर सकते हो, और आप हमें फेसबुक पेज पर जो है उस रिकॉर्डिंग को भेज सकते हो, या फिर हमें मेल भी कर सकते हो। ठीक है, अगर आपकी बात होती है तो, क्योंकि काफ़ी टाइम क्या होता है कि इन लोग जो है कॉल रिसीव नहीं करते। अगर आपको आपकी प्रॉब्लम जो है लिखित रूप में अगर आपको उनको भेजना है तो आप उन्हें मेल भी कर सकते हो, क्योंकि ये जो रिकंडक्ट हो रहा है एग्जाम वो कहीं ना कहीं काफ़ी सारे कैंडिडेट्स ने यहाँ पे मेल किए थे केवीएस अथॉरिटी को। ठीक है, थाउजेंड्स ऑफ मेल शायद उनको गए होंगे। तो यहाँ पे केवीएस अथॉरिटी ने क्या किया है, एक नोटिस लेके आ गया है कैंसिलेशन ऑफ टाइपिंग टेस्ट। 2 सेंटर वहाँ पे ये दिए गए हैं जहाँ पे टाइपिंग कीबोर्ड से प्रॉब्लम थी, और बाकी हिंदी टाइपिंग फॉन्ट से रिलेटेड जो प्रॉब्लम थी तो वो उन्होंने सॉल्व की है। बट यहाँ पे कुछ कैंडिडेट्स के ऐसे भी कमेंट्स आ रहे हैं कि उनका सेंटर जो है अलग था। ठीक है, मेंशन नहीं है वहाँ पे नोटिस में, और वहाँ पे भी उनको दिक्कतों का सामना करना पड़ा, तो उन कैंडिडेट्स को यहाँ पे एडमिन सेक्शन में बात करना होगा। ठीक है, तो यही था गाइस एक छोटा सा अपडेट आपको देने के लिए। अगर आपके कुछ डाउट्स होंगे तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। अगर आपके पास में कुछ और न्यूज़ होंगी तो आप हमें सेंड कर सकते हो हमारे फेसबुक पेज पर, यहाँ पे इनबॉक्स आप हमें कर सकते हो। आपको सर्च करना होगा यहाँ पे स्वप्निल करंट अफेयर्स, और आप हमसे बात कर सकते हो। तो आपको कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है, और यहाँ पे आपका CPT एग्जाम कंडक्ट नहीं होगा दोबारा से। ठीक है, CPT यानी कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट आपका जो हो चुका है वो हो चुका है। ठीक है, वो दोबारा से बिल्कुल भी नहीं होगा। आपका सिर्फ टाइपिंग टेस्ट होने वाला है इंग्लिश कैंडिडेट्स के लिए इन 2 सेंटर पे, ION डिजिटल जोन IDZ 1 GT करनाल रोड और ION डिजिटल जोन IDZ 2 GT करनाल रोड, क्योंकि यहाँ पे कीबोर्ड जो थे वो बराबर से नहीं थे। हो सकता है अभी आने वाले समय में आपका सेंटर जो है बदल के आपको मिले, कोई और सेंटर उन लोग चूज करें, और वहाँ पे जब भी आपका एग्जामिनेशन होगा उस सेंटर में, नए सेंटर में, तो आपको डिक्लेरेशन जो है पहले ही लिख के नहीं देना है। ठीक है, आपको सबसे पहले चेक करना होगा कीबोर्ड, जो आपको कीबोर्ड दिया जाएगा उसको सबसे पहले आपको चेक करना है सारे कीज जो है बराबर से काम कर रही है या नहीं।
KVS अथॉरिटी को भी मेरा यही कहना है, अगर उनमें से कोई ये वीडियो देख रहा है तो आप जो भी अगला सेंटर अगर चूज़ कर रहे हो तो वहाँ के कीबोर्ड जो है वेल फंक्शन या वेल मेंटेन है या नहीं है वो आपको चेक करना है। क्योंकि काफ़ी बार क्या होता है कि कीबोर्ड का तो यूज़ होता ही नहीं है, क्योंकि जितने भी ऑनलाइन एग्जामिनेशन होते हैं तो माउस का ही आप लोग यूज़ करते हो, तो कीबोर्ड जो है रखे रखे रहते हैं, उनमें धूल बैठ जाती है। ठीक है, तो हो सकता है वो भी एक रीज़न कि धूल बैठने के कारण भी है जो कीबोर्ड है वो स्टक हो जाते होंगे, वर्क नहीं करते होंगे प्रॉपरली। ठीक है, ये भी एक रीज़न हो सकता है। बट आगे आने वाले समय में आपका जब भी एग्जामिनेशन होगा, टाइपिंग टेस्ट होगा, तो आपको कीबोर्ड जो है उसको चेक करना है ठीक से, और उसके बाद ही आपको डिक्लेरेशन फॉर्म भर के देना है। अगर कीबोर्ड में आपको कोई दिक्कत लग रही है, टाइपिंग अगर आप नहीं दे पा रहे हो ऐसे कीबोर्ड में, तो जो है आप रिक्वेस्ट करिए इन्विजिलेटर को कि आपका कीबोर्ड बदलवा के मिले। अगर कीबोर्ड बदल के मिल भी गया और वो भी कीबोर्ड काम नहीं कर रहा है, तब भी जो है आप जो है अपनी सीट जो है चेंज करवाने के लिए कहिए। ठीक है, मेरा बस इतना ही कहना है कि आपको कीबोर्ड अच्छा मिले, और अच्छा कीबोर्ड मिलने के बाद ही आप डिक्लेरेशन भर के दीजिए। ठीक है, तो सभी कैंडिडेट्स को ऑल द बेस्ट उनके आने वाली टाइपिंग टेस्ट के लिए। अगर आपके कुछ डाउट्स होंगे तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। थैंक यू वेरी मच गाइस फॉर वॉचिंग द वीडियो। प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब द चैनल फॉर मोर रिलेटेड वीडियोज़। थैंक यू वेरी मच।